दोस्तों आपको पॉपकॉर्न बहुत ही पसंद है ना। तरह तरह के फ्लेवर वाले पॉपकॉर्न बाजार में उपलब्ध है। जब हम पॉपकॉर्न को ढक्कन वाली कढ़ाई में या माइक्रोवेव में फोड़ते हैं तब ये फटफट आवाज के साथ फूटते हैं। तो आखिर पॉपकॉर्न फटफट आवाज करते क्यों फटते हैं, इसके पीछे का कारण क्या है? जब हम मक्के के दाने को भूनकर पॉपकॉर्न बनाते हैं तब ये मक्के के दाने फटते हैं। मक्के के दानों के अंदर एक सख्त परत होती है जिसे वह दाने पानी सोख लेते हैं। जब हम मक्के के दानों को भूनते हैं तो दानों का पानी भाप में बदल जाता है। यह भाप अंदर से दबाव उत्पन्न करता है जिस कारण दाने फटफट करते फट जाते हैं। जैसे जैसे दबाव बढ़ता है तो पॉपकॉर्न एक साथ आवाज करते फटने लगते हैं। आई होप कि अब आपको पता चल गया होगा कि पॉपकॉर्न क्यों फटफट आवाज करते फटते हैं। वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट के साथ साथ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।